अश्क फशां है दुनिया जिनके हालों पर, वो हंसते हैं मेरे बिखरे बालों पर। वो हंसते हैं मेरे बिखरे बालों पर। मेरी दोनों आँखें तितली की मानित उड़ के जा बैठी उसके गालों पर। मैंने वस्ल की पहली शब तक जीना था। मैंने वस्ल की पहली शब तक जीना था। शुक्र है टाल दिया है उसने सालों पर। और इसका लास्ट शेर है कि छोड़ गए हैं शायद ये घर वाले। छोड़ गए हैं शायद ये घर वाले। देखो कितना जंग लगा है तालों पर। देखो कितना जंग लगा है तालों पर।